समाधि आप जो है एक बहुत बड़े पद पर सलाहकार के रूप में वहाँ आप प्राय जाते रहते हैं और आप जो कुछ भी शिक्षा नहीं की कांडे भाई हो चाहे सामाजिक शिक्षाएं नहीं हो चाहे एजुकेशन चाहे जो सब्जेक्ट रहा हो तीनों विषयों को आपने आत्मसात कर रखा हो पूरे भारत में जो राजस्थान में फैला रहे हैं उसी भावना के साथ आपका यह अमृत महोत्सव सुखद हो और आप गिर गई हो इसी भावना के साथ। धन्यवाद डॉक्टर त्रिपाठी साहब। मैं अनुरोध करूंगा डॉक्टर दिनकर बाबू जो विशाखापट्टनम से बुला रहे हैं आप अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त प्रोफेसर हैं दर्शन तरह की नाट्य प्रतिभा हैं अनेक विषयों पर अनेक अंग्रेजी भाषा का अंतर्राष्ट्रीय शोध पत्रिकाओं के आप जो संपादक हैं कई शोध पुस्तक पॉइंट शोध पत्रों का लेखन कर चुके हैं तभी अपनी दोनों की एक ही हैं आपकी भाषा केवल अंग्रेजी है तथा शोध विषय पर कार्यक्रम पर अनुसंधान कर रहे हैं आपके सामने एक अंग्रेजी में रुक कर लेंगे कृपया ध्यान से सुनिए। Very respected and honored to Dr. Professor Sohan Raju Chatterjee and Madam also, as well as respected to the, all the gathering in this hall. This is a very privilege to me because of his contribution to the field of ethics, philosophy, and education and yoga also. 5 decades of his selfless service to the humanity. Provided you many an opportunity to serve Sohan Raj's daughter has written and published so many books. I have so many books here. It's more than 100 like that. And the publication also 50 books. Subjects being philosophy, yoga and education and other multidisciplinary subjects also. Health and medicine like that, pharmacy and also. I interested some books here. Titles of some of the books are Enlightened Knowledge, Jnana Mimamsa, Positive Thinking and Applied Ethics, Total Health by Meditation, Yoga Therapy and Jain Karma Mimamsa. And research papers also, more than 70 have been published in national and international reputed journals in India and abroad also. His rich experience as Vice Chancellor of Sidhanya University and advised to the Chain Vishwabharati University and as an author of marriage life also. And our joy knows no bounds, but it is necessary to bond over the phenomenal significance. Professor Dr. Sohan Raj's daughter untiringly works for the peace among us the groups and his vibrant personal and think of simple living and high thinking has been the motto of Professor Sohan Raj's daughter's life. His selfless service and sacrificial attitude has made a profound impact on the community. Many more honors and awards like Padma Shri also. I really recommended from the Amra University as well as the Academic Editors Association from the Andhra Pradesh. I strongly recommend it to the government of India. He is a deserving person for the Padma Shri Award. He enjoyed immense popularity and the momentous life he is leading is a distinct transcendent to the many that are associated with him. He is an educated scholar. Andhra Pradesh Academic Editors Association President and as well as International from Andhra Pradesh President also Editor. Today evening I would like to announce and honor the Academic Jewel of India Award goes to the Professor Dr. Sohan Raj Chatterjee. This is a prestigious award. This is the first time we are announcing in the Andhra Pradesh Editors Academic Editors Association. Today I would like to honor and present the memento and the certificates to the Professor Sohan Raj Chatterjee. Professor, in particular, and the organizers of this unique opportunity given to me to say a few words on this special occasion. This is a real thing to the younger generation. We are really lucky fellows. Actually, God will help me. The Andhra Pradesh also, I would like to conduct one day seminar with the Professor Sohan Raj Chatterjee's lecture. This is a very immense and it's a very good opportunity to hear the words from the Sohan Raj Chatterjee. Thank you so much for giving this opportunity, sir. Thank you so much for organizing us also. Thank you, Mohan Babu. Mr. Babu,
और आपने ये भी कहा है कि मैं अनुशंसा करूंगा आंध्र प्रदेश की ओर से मंत्री के लिए, नेतृत्व के लिए हम सराहना करते हैं आपकी। और तो एक विशेष बात आज ये है कि आज सदन में 30 वक्ता है, 30 वक्ता में 14 वक्ता डॉक्टर है, और डॉक्टर पैसे के डॉक्टर नहीं है, वो पीएचडी किए हुए हैं। एक बहुत बड़ी बात है, किसी कार्यक्रम में करते हैं। विशेष बात यह है कि आपने सोगा जी के अंडर में पीएचडी, सबसे बड़ी बात है। आप इनके विद्यार्थी हैं, स्वागत है आपका। मेरे गुरुदेव सबसे पहले तो मैं इनका शिष्य होने के नाते आप सब महानुभाव का अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। जो मैं ये कहूँगा आपका जाने स्वागत अर्पण आई भी श्रीमान का, हम लोगों के पहले ऐसा ही उपकार करें, सभी विधि है क्या बदलाए आपके इस कान को, आप पधारे स्वागत अर्पण आएंगे श्रीमान को। कुछ पहाड़ तो नहीं है लेकिन भावना के हाल हम आपको अर्पित करते हैं। उस पहाड़ को अर्पण तुमको कुछ नहीं है, प्यार है, निर्मल रहे तुम्हारा जीवन, ऊंचे रहे विचार है, सर्व विदित है क्या बदलाए आपके प्रदान को, आप पधारे स्वागत अर्पण आई हुई श्रीमान को। श्रीमान जी हमारे गुरुदेव आदरणीय मंच पंडाल, हम सब इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि गुरु जी का हम सबके जीवन में कितना उपयोग है, कितना लोगों ने बहुत कुछ पाया है। हमें आशा ही नहीं थी, हमें उस प्रकार का कोई सपना ही नहीं आया था कि हम इनका सही ध्यान प्राप्त होगा और इस प्रकार से हम पीएसडी तक पहुंच जाएंगे। हम पीएसडी उपाधि प्राप्त कर चुके हैं और हम ये कहेंगे कि ये ईश्वर के रूप में हम लोगों को प्राप्त हुए और इसी धरा पर जल्द को एक दिन प्रणाम किया कि जिनकी लेखन बाल अपूर्ण किया कला के बात बताई और सारी अभिव्यक्ति कविता नहीं बताई, बहुत बड़ी बात है। और अब मैं अनुरोध करूंगा डॉक्टर राजेंद्र सिंह जी को उदयपुर पार्टी से बता रहे हैं, आप भी पीआईटी के शोध के विद्यार्थी हैं और आपके अंडर में ये पीआईटी कर रहे हैं, स्वागत है आपका। डॉक्टर असम का उपस्थित है आज गुरु जी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, यह हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि और खुशी की बात है। आज तक जो एजुकेशन है वो कीर्तिमान प्राप्त हुआ वो आप गुरु जी की देन रहे, आपके सानिध्य में रहकर के ही जो शिक्षा का कीर्तिमान जो राजस्थान में और भारत में जो आपने एक अलग जगह है वो सराहनीय है। आपका भारत में ही आगे तो विदेशों में भी मान और सम्मान है और शिक्षा के विद्यार्थी में आपने काम किया है, आपने वो लिख दिया, वो इतनी सारी पुस्तकें लिख दी, लोग कहते हैं खूब लिखा, खूब नहीं लिखा बल्कि सब कुछ लिख डाला, कोई बाकी रहा ही नहीं है। और यदि पूर्ण मानवता के दर्शन हमको करने हो और पूर्ण मानव के यदि दर्शन आप देखते हैं तो हमारे सामने राजीव का दृढ़ है जिनको पूर्ण मानव कहा जा सकता है। आज कोई प्रकार की कोई कमी नहीं है, एजुकेशन जो शिक्षा है वो व्यक्ति को पूर्णता प्रदान करती है, हमारे गुरु जी ने पूर्णता हासिल कर ली है। हम चाहते हैं कि आपकी अभी और कृतियाँ हैं जो शेष है, पद्मश्री की बात चल रही है, निश्चित रूप से आपको पद्मश्री मिलेगा, इसमें कोई शंका की बात नहीं है।
देर है बिल्कुल, लेकिन अंधेर नहीं है। निश्चित रूप से पद्म श्री भी आपको मिलेगा दोबारा से, इस प्रकार का फंक्शन दोबारा से होगा ये भी हमें आशा है। और आप आपका दाम्पत्य जीवन सफल रहे, आप दीर्घायु हो, स्वास्थ्य आपका सही रहे, ये शुभकामनाओं के साथ आपको मैं इस अमृत महोत्सव पर पुनः बधाई देता हूँ, धन्यवाद देता हूँ। और मैं एक छोटा सा कुछ व्यक्ति आपके लोगों का काम करने में असमर्थ हूँ, मेरे पास अब सब सब कुछ आगे रहा नहीं है कि मैं आपकी प्रशंसा को आगे कुछ बोल सकूँ। बताऊँ कि आगे और भी लंबी कतार है, ऐसी बाध्यता चलती है, उसको देखते हुए मैं यही वही हमारे प्रोग्राम में चाहता हूँ। धन्यवाद। ऐसे कई व्यक्ति हैं जो गंगा जी की वजह से मैं कन्वर्सेशन कर लेंगे, बहुत बड़ी बात है। और आपको आकाशवाणी राजस्थान के उच्च पद पर पदासीन भी हैं, और मैं अगले क्रम में डॉक्टर बंसीलाल जी खादेव को बाड़मेर शहर से, बहुत ही वरिष्ठ पत्रकार हैं बाड़मेर शहर के, फैन और साप्ताहिक अखबार हैं आपका, प्रबंधन का आपने अनेक पुस्तकें लिखी है, जो कॉलेज विश्वविद्यालय में पढ़ाई जाती है, आप अनेक विश्वविद्यालय में पी एन के सुपरवाइजर परीक्षक हैं पढ़ाई। जय जगन्नाथ सर, सबसे पहले भगवान महावीर के चरणों में वंदन। आप सभी हम विराजमान हैं आपके चरणों में वंदन, जिनके सम्मान में आज ये आयोजन हो रहा है, महोत्सव रखा गया है। आदरणीय भाई साहब डॉक्टर सुंदर साहब पालगी के पावन चरणों में वंदन। पाँच मिनट में गणपति भाई साहब 50 साल की इतनी बड़ी यात्रा को कैसे संपादित किया जाए, आपने निस्संदेह हम लोगों के लिए बहुत बड़ा संकट पैदा कर दिया है। यहाँ से अगर आप देखना शुरू करें, वहां तक चले जाएं और आप पढ़ना शुरू करते हैं तो शायद 3 दिन लग जाएंगे आपको। मैं केवल 3 बातें कहना चाहूंगा जिन लोगों ने अब तक बात कही है उससे हटकर। राष्ट्रपति, मुख्यमंत्री, कई आचार्यों के सैकड़ों प्रतिष्ठाओं में, सैकड़ों दीक्षाओं में खूब प्रोग्राम करवाए, लेकिन एक ऐसा प्रोग्राम जिसमें सरस्वती पुत्र का ऐसा सम्मान किया जा रहा है, यह ऐतिहासिक है, यह ऐतिहासिक। इस हिस्टोरिकल मूवमेंट पर मैं 2-3 बातें आपसे कहना चाहता हूं। हम जब बाड़मेर में हैं, बाड़मेर पाकिस्तान के बॉर्डर पर है, और यहाँ जितने विद्वान आए हैं वो पूरे देश से बैठे हैं। गणपति भाई साहब और बाकी सब लोगों को ये चिंता हो रही थी कि इन्होंने इतना काम किया है, डिजर्व करते हैं, पद्मश्री मिलना चाहिए। मैं तो एक बात कहना चाहता हूँ कि जब इतने विद्वान आपने शिक्षा की आदत जगाई है, पद्मश्री नहीं मिलनी चाहिए, एक पद्मश्री। योगा के क्षेत्र में बाबा रामदेव जितना काम कर रहे हैं, आपने जितने लोगों को ट्रेन किया है, जितने लोगों के जीवन में परिवर्तन लाया है, वो कोई कम नहीं है। आप एक्सपर्ट माने जाते हैं, स्पीकर माने जाते हैं योग के क्षेत्र में और लेखन के क्षेत्र में, क्या दूसरी पद्मश्री नहीं होती? ऐसे विद्वान व्यक्ति का, ऐसे शिक्षा गुरु का, ऐसे समाज शास्त्री का जिनका हम सम्मान करना चाहते हैं, हम खुद गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं। पिछले 4-5 साल से मैंने इनके व्यक्तित्व को और व्यक्तित्व को बहुत नजदीक से देखा है। व्यक्तित्व को आपने देखा होगा, कृति को सामने पड़ा है, जितना भी काम किया है, कर्नल टॉड आए थे, किया है, ये इतिहास गढ़ा है। आने वाले 500, 700, 1000, 2000 साल में डॉक्टर सोहनलाल ताकि कर्नल टॉड की तरह गिने जाएंगे इस महारानी में। और इनके इतने बड़े कॉन्ट्रीब्यूशन को देख करके अगर मैं एनसाइक्लोपीडिया की कह दूं, ज्ञान का, योग का, दर्शन का, सामाजिक क्षेत्र का, लोगों को आगे बढ़ाने का, ईमानदारी से कहिए कि हमने कितने लोगों को आगे बढ़ाया है। जरा अपने सीने पर हाथ रख करके देखिए, कितने लोगों को हाथ पकड़ करके आपने आगे बढ़ाया। ये वो शख्सियत है जिन्होंने कई डॉक्टर तैयार करके कई यूनिवर्सिटी में खड़े कर दिए, आज वो जहां भी जाते हैं सम्मान के साथ खड़े हो जाते हैं। मैं चाहता हूँ 24 घंटों में से जो व्यक्ति अभी भी 20
रही है, जो लोग बाहर से आए हैं उन्हें कितने एसएमएस आते हैं, कितने कॉल्स आती है, कहां आ रहे हो, कैसे आ रहे हो। इस उम्र में भी अगर जवानी आपको कहीं दिख रही है, अगर जुनून कहीं आपको दिख रहा है, तो डॉक्टर सोमनाथ जी ने देखे आपको प्रेरणा लेनी चाहिए। ये प्रेरणा के पुंज है, हमें जीवन में ऐसे लोगों को देख करके सबक लेना चाहिए। और हम सब अगर खड़े हो जाए के सामने पर अनेक
एक ऐसे महान व्यक्ति है, अनेक धाराओं मिलकर एक संगम बन गया है, सरिताओं का अनेक धाराएं आपस में मिल गई है, इसीलिए इनके व्यक्तित्व की जितनी प्रशंसा की जाए उतना ही कम है। तो वहाँ पर सबसे पहले नेपाल के अंदर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर मुझे इनके दर्शन हुए, दर्शन से निवेदन पर आपको अपने मानस पटल पर सहर्ष स्वीकार करते हुए आपको आनंद की अनुभूति होगी। मम हृदय आया मां शारदा कृपा से स्पूर्ण, मम हृदय आया मां शारदा कृपा से स्पूर्ण, कहना हूं आपके व्यक्ति कथा श्रोता हूं। हिंदू जैन बौद्ध सिख ईसाई और इस्लाम जहां बन गया सुंदर पवित्र बहु धर्मों का संगम, ये उनकी किसी है, उनका साहित्य आप पढ़ सकते हैं। मन वचन कर्म में एक रूप था, मन वचन कर्म में एक रूप था, मन वचन कर्म में एक रूप था, ध्यान धर्म संभाव में समरसता, ऐसे अनुभवों से बना जीवन जिससे हुआ सेवा भावी संस्कार निर्माता का प्रफुल्लित मन। इनका मन इतने सुंदर हास्यगत इनका मुख व्यक्त कर रहे हैं, आप कर रहे हैं अनाथों के सेवा, दृश्य शक्ति का भंडार पृथ्वी आप तेज वायु और आकाश पांच तत्व है, पृथ्वी आप तेज वायु और आकाश संरक्षण उपाय। इस प्रकार बन गए आप इस प्रकार बन गए आप स्वधर्मार्थ समाज सेवी स्वास्थ्य सुधारक और उपकारक, बनाओ आदर्श मानव पवित्र समूह, बनाओ आदर्श मानव पवित्र समूह। अब लास्ट दो इन्होंने जीवन कैसे बनाया उस पर है, कैसे करता है धूप चढ़ करता है ना, तो अगर मूर्त बाजा है तो मिटा दे अपनी हस्ती को, की धाना खाट में मिले गुले गुलजार होता है। अब आकाश के अंदर चंद्रमा है ना, वो बाट दे रहा है, उसको मैं कह रहा हूँ तुमको अर्पण करा दो। अरे फलक के चांद हमने भी चांद देते हैं, अरे फलक के चांद हमने भी चांद देते हैं, तेरे में तो दाग है, ये बेदाग यहाँ बैठे हैं प्रत्यक्ष मूर्ति। धन्यवाद। देखिए अभी गुरु के प्रति एक शिष्य की अंतरंगता होती है। एकलव्य ने द्रोणाचार्य को अंगूठा काट के दे दिया। मेरा गुरु प्रोफेसर डॉक्टर मांगीलाल जी भड़ेरा से डॉक्टर मांगीलाल जी भड़ेरा मां सुरेंद्र जी देवड़ा जो जोधपुर के हैं आप पढ़ाए हैं और बैंक के उच्च अधिकारी होने पर भी आप पकड़ रखता है, आपके मन मस्तिष्क संपत्ति का आभास है। आज का कार्यक्रम श्रीमान पटेल साहब की विभिन्न आयामों की और विभिन्न प्रक्रियाओं में लगे हुए जीवन का मूल्यांकन, काफी लंबे समय से सुन रहा था जीवन के बाल्यकाल से आज तक के सफर को जिस तरह आपने जीवन को जिया है वो अद्भुत है, प्रेरणादायी है। कलाप विभव संस्कृति की चिन्ह नवीन युग युगी परिपक्व होती का एक शब्द में कहें आज संपूर्ण भारत का भूगोल हमारे जो भी
भगवान बुद्ध गौरवान्वित हो। जब ऐसा करते हैं दिमाग में रहे सम्मान आते रहेंगे, लेकिन जो असली व्यक्ति को मिलता है वह सम्मान ही सम्मानित होता है। इन्हीं भावनाओं के साथ अपने सब लोगों को विराम देता हूँ। और महिला की जनता की मेरे ऊपर बहुत कृपा है। मैंने जब जब भी उनको आमंत्रित किया उनके शहर में अनेक भक्तों के उठा है और इंटरनेशनल भक्ता है, मैं आपका धन्यवाद ज्ञापन करता हूँ। और हमारे बीच में दो भक्ता और आए थे, डॉक्टर राम श्री आर्जी थे, बहुत ही अच्छे भक्ता थे, और डॉक्टर हैं आदि नारायण जी जो नई दिल्ली से, वो आप भी पढ़ा रहे हैं। इसी तरह से कृष्णा ने जन्म दिया इसलिए कृष्णा नंदन कहते हैं, कृष्णा ने जन्म दिया इसलिए कृष्णा नंदन कहते हैं, पतिता को पावन किया इसलिए पाप निकंदन कहते हैं, कृष्णा ने जन्म दिया इसलिए कृष्णा नंदन कहते हैं, पतिता को पावन किया इसलिए पाप निकंदन कहते हैं। हमारे तात्या परिवार के आमंत्रण पर आप सभी पधारे, इसलिए हम सभी तात्या परिवार आपका हार्दिक अभिनंदन करते हैं, आपका हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज का ये प्रसंग के उपलक्ष्य में मैं अपने माता पिता एवं ब्रदर श्री को श्रद्धांजलि के रूप में याद करना चाहूंगा। मुझे पिता श्री मुक्तानंद जी एवं माता जी के मेरे बड़े भाई साहब चंद्रमल जी को मैं इस मौके पर तह दिल से उनको याद करता हूँ। मुझे आशा है कि आप स्वच्छ रूप में इस प्रोग्राम को देखते होंगे। और इसी तरह मेरे बाबी जी के ससुराल पक्ष से उनके माता पिता और मेरे सास ससुर भी है, श्रीमान शिवलाल जी एवं उनकी धर्मपत्नी मथुरा देवी और उनके पुत्र श्री महावीर जी को भी इस मौके पर याद किए बिना मैं नहीं रह सकता। से और इनके पक्के इरादे से इनको पढ़ाई के लिए प्राथमिक परीक्षा वगैरह कानून और सॉल्व करके इनको जोधपुर भेजा गया, लेकिन इनके मन में पक्का इरादा कठोर परिश्रम ये दो बातें इनके मन में थी, और उसी के आधार पर आपने कुछ शिक्षा ग्रहण की और शिक्षा के बाद में आप राजस्थान सरकार में इंजीनियर के रूप में जोधपुर में इरादा शुरू हुए। तो आपने राजस्थान सरकार को सेवाएं दी, क्षेत्र में शिक्षा के जगत में लोक के जगत में आपने बहुत सारी पुस्तकें लिखी और जो आपके सामने अभी यहाँ लगी हुई है। इसके साथ साथ मैं आपके लिए दो शब्द कहना चाहूँगा कि आपने कितनी कठोर परिस्थिति में भी इस क्षेत्र पर पहुंचे, आपके अंदर एक काबिलियत थी वो मेरे दिल में आछाद कर रही है कि लहरों के डर से बका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कि लहरों के डर से कभी लोका पार नहीं होती। छोटी स्थिति जब दाना लेकर चलती है, छोटी नन्ही स्थिति जब दाना लेकर चलती है, सौ बार फिसलती है, लेकिन गिरकर चलना न करता है, आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। हमारे इन्होंने आध्यात्मिक जीवन के साथ साथ में भौतिक जीवन के साथ साथ में आध्यात्मिक जीवन को भी जीवा और आपके संयममय सादा जीवन जी रहे हैं। तू तेजवान होते हुए भी अब तक कभी सूर्य नहीं बताया, तू तेजवान होते हुए भी अपने को कभी सूर्य नहीं बताया, जिसने अपनी चमक बढ़ाकर अपने साथियों को वस्त्र बनाया। तू तेजवान होते हुए भी अपने आप को कभी सूर्य नहीं बताया, जिसने अपनी चमक बढ़ाकर अपने साथियों को वस्त्र बनाया। ये निर्विवाद है कि तू चांदी रहा जो स्वयं भी चमका और अपने साथियों को भी चमकाया, जो स्वयं भी चमका और अपने साथियों को भी चमकाया। मैं सिर्फ भाई साहब की बात करूंगी ऐसे बनेगा, क्योंकि हमारे जो भाभी जी जो शारदा रूप में आपके सामने है, हमारे प्रेरणा के स्रोत है, इनकी सरलता, इनकी विनम्रता और इनके क्रोध तो कभी किसी मैंने तो मेरी लाइफ में तो कभी देखे नहीं है, और शायद हमारे जो घर की बहन बेटियाँ वो ये सब बैठी है इनके साथ में व्यवहार इनका बड़ा है, तो आप हला के कह सकते हैं
मैं बहुत ही मंगल भावना करता हूँ, दोनों के प्रति मंगल भावना करता हूँ। आप स्वस्थ रहे, चिंतन आगे ऐसे आगे आपकी चिंतन धारा बढ़ती रहे। और भाई साहब आप इस क्षेत्र में जो मेहनत कर रहे हैं, हमें मालूम नहीं आप 24 घंटे में मैं देखता हूँ 20 घंटे 22 घंटे तक लेखन का काम करते हैं। अगर भी बात करो कौन का भाई साहब का रूम में लेखन का काम करते हैं। धन्य है आपको, हम पूरा परिवार आपके इस कार्य से बहुत ही खुश है। पूरे आपके शरीर के जो भी बताए बहुत खुश है। ये आप में जो अच्छी अच्छी बातें हैं वो हमारे लिए भी संप्रेषित करें, ताकि हम भी आपका अनुसरण करते हुए ताकि परिवार को हमारे परिवार का नाम रोशन करें। आप क्रम पलट के हैं, थोड़ा सा हमने सुनाई सुना है। अब मैं प्रकाश जी सीधीमाल कहाँ है उनसे अनुरोध करता हूँ कि वे कृपया बता रहे हैं कि मधुर स्वर ले लिखे हैं आप। प्रकाश जी बहुत ही अच्छे संगायक हैं, थोड़ा केसर में लेकिन भाइयों ये बात कहनी चाहूँ कि आप खेती देख लो, सोम राज्य के देख लो, पूरा विश्व में मीठा साफी पहुंच गया है और केसर जड़ी सुगंध दूर दूर लोग आया बधाई देने वाले, कोई विशाखापट्टनम आया, कोई चेन्नई आया, कोई जयसिंहपुर आया, वे बालोतरा आया, तो ये बधाई होगी आप इसमें प्रस्तुत कर रहा हूँ। सारा थाने जो है जो एक्सप्लेन किया था
इस बार पूरा इस अवसर पर